इसमें सिस्टम टू लिंक बैंक वन का कोड आ रहा है और लैपटॉप स्कैनिंग करा जा रहा है। कस्टमर का कहना है ये गाड़ी मिसिंग कर रही है, कि प्लग वगैरह खोल कर चेक करा जा सकता है। कॉइल चेक हो रही है, कहीं लीक तो नहीं हो रहा कॉइल। बोल देगी इसमें इतना तेज नहीं प्लग टाइट किया गया। ये टीओस का प्लग डाल रखा है इसमें, डिजायर गाड़ी को, इसके कारण से गाड़ी दिक्कत कर रही है ये। ये टोटल बॉडी भी गंदी है, टोटल बॉडी खोल के क्लीन करा जाएगा इसका। फाइनली पैक हो चुका है ये गाड़ी आपकी, गाड़ी में मिसिंग नहीं है बिल्कुल भी।